आपको ये जान के हैरानी होगी कि एक रशियन एयरक्राफ्ट जो कि सैंक्शन है IL-76 कैरकरस वेनेजुला में लैंड करता है। पर ये कोई नॉर्मल एयरक्राफ्ट नहीं है। नंबर है RA-78765। रसिया लैटिन अमेरिका में अपना फुटप्रिंट क्यों बढ़ा रहा है? यह फ्लाइट वेनेजुला के प्रेसिडेंट की रिक्वेस्ट करने पर रसिया ने भेजा है। जब रसिया, चाइना और ईरान से मदद मांगी मिसाइल एंड रडार सिस्टम के लिए, तब पुतिन ने अपना एयरक्राफ्ट लैटिन अमेरिका में भेज दिया। यही नहीं, वेनेजुला चाइना से रडार सिस्टम, ईरान से ड्रोन भी ले रहा है। यह वही ड्रोन है जो दुश्मन के रडार को जैम कर सकते हैं। ईरान का ड्रोन तो इतना खतरनाक है कि अमेरिका भी डरता है। फॉर मोर जियो पॉलिटिक्स, लाइक एंड सब्सक्राइब।